लगा दो। इसको हेलो, ओके। मेरा नाम रोशन कुमार है। मैं CPS MA सेकेंड ईयर JNU से हूँ। गौरव जी हमारे दोस्त हैं और मैं अपनी कविताएं शुरू करूँगा। और मेरी पहली कविता है दिल्ली के बढ़ते एयर पॉल्यूशन के खिलाफ और कविता का शीर्षक है दिल्ली की दिव्य हवा। सुनिएगा। सुना है दिल्ली में एक दिव्य हवा बहती है जिसमें सांस लेते ही आप सीधे स्वर्ग की यात्रा पर निकल पड़ते हैं, बेवक्त बेटिकट। खास बात यह है कि इस दिव्य हवा में दिल्ली सरकार ने यमुना जल से बने गंगा जल का दिव्य छिड़काव भी करवाया है, जिससे यह हवा और भी अति दिव्य हो गई है। मैं तो कहता हूँ आप भी निकलिए अपने आरामदेह कमरों से, हटा डालिए चेहरे से वे पश्चिमी देशों के मास्क और जी भरकर सोखिए दिल्ली की दिव्य हवा को। आखिरकार जीवन का लक्ष्य स्वर्ग पाना ही तो है, तो फिर उसके लिए एक लंबी उम्र क्यों गुजारें। तो आइए दिव्य हवा वाली दिलवाली दिल्ली में दिल्ली सरकार आपका स्वागत करती है उस दिव्य सफ़र के लिए। धन्यवाद। ओके, मेरी दूसरी कविता देखेंगे। आँखों में बसना। बार बार तुम मेरी आँखों में बसती हो, क्यों बसती हो, कोई घर नहीं है क्या। पलकें झपको तो ख्वाबों में दिखती हो, क्यों दिखती हो, कोई काम नहीं है क्या। पलकें उठाओ तो बारिश सी बरसती हो, क्यों बरसती हो, कोई समंदर नहीं है क्या। बरस कर जब ये बूंदें मेरी आँखों को ही ढूंढे, फिर सामने आकर कोयल सी गाती हो, क्यों गाती हो, कोई महफिल नहीं है क्या, कोई महफिल नहीं है क्या। मेरी अगली कविता देखेंगे जो आज ही सुबह मैंने लिखी है। कविता का शीर्षक है प्रेम का दर्पण। उसकी आँखों में मेरी आँखें दिखती हैं, उसके चेहरे में मेरा चेहरा दिखता है, उसके मुस्कुराने में मेरा मुस्कुराना होता है, उसके गाने में मेरा गाना होता है, उसके चलने में मेरा चलना होता है, उसके रुकने में मेरी सांसों का रुक जाना होता है, उसके होने में मेरा जीवन होता है, उसके ना होने में मेरा मर जाना होता है। वह मेरे लिए प्रेम का एक दर्पण सी है, वह मेरे लिए एक प्रेम का दर्पण सी है, जिसमें मैं अपने भीतर के प्रेम पुंज को प्रतिबिंबित होते देखता हूँ। पर अक्सर मुझे भय होता है उस दर्पण के टूट जाने का और मेरे प्रेम पुंज के यतीम हो जाने का। धन्यवाद। और अगली छोटी सी कविता देखेंगे प्रेम कैसे सफल हो। ये मेरा पर्सपेक्टिव है, सुनेंगे। मैं हिमालय सा अटल, तू हवा सी चंचल, तुम्हें बहना पसंद है, मुझे ठहरना पसंद है। अब प्रेम तो तभी सफल होगा जब तुम भी मेरे संग ठहर जाओ या मैं भी तुम्हारे संग बह जाऊं। पर एक रास्ता ये भी है कि तुम मेरा ठहरना स्वीकार कर लो और मैं तुम्हारा बहना स्वीकार कर लूँ, मैं तुम्हारा बहना स्वीकार कर लूँ। अगली कविता देखेंगे। ये मैं अपने माँ को डेडिकेट करना चाहूँगा और दुनिया भर की हर उस ग्रामीण औरत को डेडिकेट करना चाहूँगा जिनकी सिसकियों को हमारे ये जो कविता करने वाले लोग हैं वो शामिल नहीं कर पाते हैं। उस कविता का शीर्षक है ग्रामीण औरतों की दुनिया में। जूठे बर्तनों का ढेर, गंदे कपड़ों का अंबार, चूल्हे से उठता धुआं, उपलों की कोठी, बचा हुआ भोजन, पति की गालियाँ, बड़ों के ताने, घुटनी के उलाहने, बच्चों का तिरस्कार और न जाने क्या क्या। सब कुछ तो है ग्रामीण औरतों की दुनिया में, सिवाय मनचाहा काम के, भरपेट भोजन के, मनपसंद कपड़ों के, निरोग शरीर के, पति के सम्मान के, बड़ों के स्नेह के, गोतनी के मेलजोल के, बच्चों के प्यार के, दोस्तों के साथ के, मायके के हाथ के, खुले आसमान के, अपने स्वाभिमान के और आत्मसम्मान के। बहुत कुछ होकर भी कुछ नहीं है ग्रामीण औरतों की दुनिया में, सिवाय दो सुनहरे पिंजरों के, मायका और ससुराल। और आखिरी कविता से मैं ख़त्म करना चाहूँगा इस सिलसिले को, क्योंकि नए साल में हम प्रवेश कर चुके हैं।
तो नए साल पे मैंने कुछ पंक्तियाँ लिखी है, सुनेंगे। तू दुख में अतीत को भूल जाया कर, नए साल में नया गीत गाया कर। तू बेकदरों को भूल जाया कर, नए साल में नए हम कदम बनाया कर। तू आंसुओं के प्याले भूल जाया कर, नए साल में प्रेम की गंगा बहाया कर। तू दुनिया के शोर शराबे को भूल जाया कर, नए साल में कुछ पल अपने संग भी बिताया कर। तू हार के मंजर को भूल जाया कर, नए साल में जीत का नया कारवा सजाया कर। तू मृत्यु के ख्यालों को भूल जाया कर, नए साल में जीवन को गले लगाया कर। नए साल में जीवन को गले लगाया कर। और चंद शेर शायरी देखेंगे कि तू दरिया थी मैं मौन किनारा, तू बहती रही मैं देखता रहा। आखिर में सागर से जा मिली, दिल टूटता रहा फिर भी मैं देखता रहा। और देखेंगे कि यूं ही नहीं बरसा है बादल, आज बन बदरा। जरूर आसमां को ज़मी की याद आई होगी, जरूर आसमां को ज़मी की याद आई होगी। और आखिरी कुछ पंक्तियाँ कि कितना तन्हा है मोर इस वीराने में, बड़ा सब्र है इस दीवाने में। लगता है इसे भी इसका प्रेम ना मिला, वरना कौन खुश होता है यूं वीराने में खो जाने में, यूं वीराने में खो जाने में। धन्यवाद। चिल्लाओ मत,